हेलो फ्रेंड्स, आई एम तुहिन। आप देख रहे हैं ऑल इन वन। आज मैं नोवा NHD-2840 का अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा। ये बेसिकली एक हेयर ड्रायर है। तो ये रहा वो बॉक्स NHD। यहाँ पे भी मैं दिखाता हूँ। बारकोड। तो देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो मैं करता हूँ पहले इसका सील ओपन। अंदर एक हेयर ड्रायर और क्या है, एक इंस्ट्रक्शन है, एक मैनुअल कैसे आप क्या कर सकते हैं। तो इसको बॉक्स के अंदर और कुछ भी नहीं है। तो इसको हम साइड करते हैं। देखिए हेयर ड्रायर नोवा का, यहाँ पे स्टिकर भी है। ये 2 बटन में दिया है उन्होंने, तो अलग अलग स्पीड के लिए। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक और शेयर कीजिए, और प्लीज़ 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 फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।